वेलकम माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम खेलने वाले हैं रेड बॉल 4। तो हमारे आज से न्यू सीरीज़ गेम प्ले सीरीज़ स्टार्ट होने वाली है। तो मेरे साथ है मेरा भाई, आपको तो मैंने बताया था, शिवांश, और जिसका गेमिंग चैनल का नाम है SV साइक्लोन गेमिंग था। उसने थोड़ा नाम चेंज करा है, उसका नाम है अब SK साइक्लोन गेमिंग। तो फटाफट से जाकर उसको सब्सक्राइब कर दो उसका, एंड उससे थोड़ी बातें कर लो आप। हे जनता, कैसे हो सब? होप सब अच्छे ही होंगे। तो मेरे चैनल को ज़रूर चेकआउट करना, और मेरा इंस्टाग्राम पे भी एक अकाउंट है SV-शिवांशवैद्य-2009 नाम से। उस पर भी मैंने एक पोस्ट डाली है, और मेरे चैनल पे पहली 2 वीडियोस आ चुकी है, क्योंकि मैंने अभी मेरा चैनल रीस्टार्ट किया है। तो उस पर भी मुझे बहुत सारा सपोर्ट चाहिए। और आज की वीडियो भी रेड बॉल की सीरीज़ है, और मैं मेरे चैनल में एसफाल्ट नाइट्रो और फ्रैक की सीरीज़ चलाने वाला हूँ, और उसके बाद भी मैं दूसरे गेम्स भी लाऊंगा। पर एसफाल्ट नाइट्रो और फ्रैक की सीरीज़ में थोड़ी मतलब मुझे चलानी ही है वो सीरीज़, मैंने सोच के रखा हूँ। तो ज़रूर से चेकआउट करना और उसको सब्सक्राइब करना। तो चलो शुरू करते हैं गेम। तो फटाफट से जाके मैंने शिवांश के चैनल को सब्सक्राइब करो, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो फटाफट से। और हमने 2-3 महीने पहले यानी अप्रैल में हमने वीडियोस डाली थी 2-3 साथ में। उस समय मैंने भी मेरा चैनल बनाया था, पर वो किसी कारण से बंद हो गया। तो अभी मैंने नया चैनल चालू किया है, तो वो बात तो छोड़ते हैं और करते हैं। तो फटाफट से चालू करते हैं अपना गेम। तो यहाँ पे आ चुके हैं शायद स्टोरी, पहले तो एज 12+। तो यहाँ पे भाई ये क्या है भाई? फुल हो चुकी है हेल्थ। ओके, तो हमने कुछ लेवल्स पहले प्रैक्टिस कर ली थी ताकि आप लोग का टाइम वेस्ट ना हो, और अब हम पहुँच चुके हैं 4th लेवल पे आपकी प्रैक्टिस के लिए। तो गाइस हम आपको फर्स्ट से ही बता देते हैं। फर्स्ट में तो बेसिकली कुछ नहीं है, फर्स्ट में हमें जाके कुछ स्टार्स कलेक्ट करने रहते हैं, और सेकंड थर्ड वैसा ही है। अब 4th लेवल हम चालू करते हैं। हम आपको डेमो के लिए आपको 3rd लेवल खेल के बता देते हैं, तो खेलेगा हनी उसको। और हम एक लेवल के सीक्वेंस में खेलेंगे इस गेम को। और भाई ये है वो विलन। अरे, और हमारी 1 लाइफ जा चुकी है ऑलरेडी। अबे मर गए। और भाई लास्ट लाइफ पे बचा है हनी। तो अब मेरे को पता है इसमें क्या करना है। तो भाई कर बिल्कुल, और आगे ले जाओ ब्रो, और आगे ले जाओ भाई। यहाँ पे आ चुका है पत्थर इधर, और हम चढ़ चुके हैं ऊपर। तो यहाँ पे हो चुका है भाई, ये स्टेज बहुत अच्छा है वैसे। मरना नहीं है, ठीक है। बट अबे मारना था, मरना नहीं था भाई। एक बार तो मर चुके हैं। चलते हैं अब, फटाफट से मर जाएगा इस बार तो मार ही देना है भाई। और बहुत बढ़िया भाई, 1 नंबर गेम प्ले। तो अब हमें फिर से आना पड़ेगा यहाँ पे। तो चलो चलते हैं। और भाई बहुत लंबी छलांग मारी। भाई तू कुछ बोल क्यों नहीं रहा है? तू बोल रहा है ना, इसलिए मैंने चुप हो गया बिल्कुल। तो हम इस बार हमें क्या करना है, ये तो शिवांश खेलने वाला है बेसिकली। तो गाइज ये मेरा लेवल है, और अब मैं करता हूँ स्टार्ट। और मुझे पता है इसमें क्या करना है, मैं समझ गया हूँ। यहाँ पर रुक के पहले लेते हैं स्टार, और फिर जाते हैं पीछे, और यहाँ से लगाते हैं एक लॉन्ग जंप। पहुँच चुके हैं, और यहाँ पे हो चुका है ये विलन ख़त्म। ये गेम मैंने पहले खेल चुका है, इसलिए मुझे थोड़ी परेशानी नहीं हो रही है इस गेम में। और यहाँ पे मैंने कर दिया है ख़त्म इसे। मैंने जब इसे लास्ट टाइम खेला था तो मुझे थोड़ी प्रॉब्लम हुई तो थी, पर अब वैसे चांसेस नहीं लग रहे हैं। और मुझे ये रॉक को धकाना है, और यहाँ पे मैंने उस विलन को ख़त्म करना है। और गाइस ये जा चुका है, और यहाँ पे मैंने रख दिया है इस बॉक्स को, और हो चुके हैं ऊपर। तो नेक्स्ट लेवल गाइस मैं खेलूँगा। तो नेक्स्ट लेवल है हनी का, और ये पहले ही कैरेक्टर चल गया भाई। हाँ वो ऐसा होता है बस। अरे ये वाला है तो भाई यहाँ पे भाई, ये तो नॉर्मल है। ये क्या हुआ भाई? तूने पूरी लाइफ भाई, सिर्फ 3 बार और बचे। अगर हम 3 बार अपनी लाइफ गवा देते हैं तीनों की तीनों, तो हमारे चांसेस मरने के बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। और भाई 2 बार मर चुका है। चलो कोई बात नहीं, मैं ट्राई करता हूँ। पानी ने तो जैसे हार ही मान ली। कोई बात नहीं, हम ये लेवल पार करके बताएंगे।
और यहाँ पे मैंने ओ भाई तो है इसमें बैलेंस का। भाई अगर अब मैं मरा तो हमें ये गेम एकदम से रोकनी पड़ सकती है, क्योंकि इसमें हमें 16 मिनट्स का टाइम मिलता है। यहाँ पे मैं पूरी कोशिश करूँगा जीतने की। भाई मेरा बिल्कुल मन नहीं था हारने का, और यहाँ पे हो चुका है खत्म। गाइस खत्म हो चुका है। मिलते हैं आपसे। तो गाइस हम फिर से आ चुके हैं, तो हम खेलते हैं अपनी 5th लेवल। थोड़ी वॉल्यूम कम कर लेते हैं। यस, तो पिछली बार तो लाइफ बहुत कम हो गई थी, तो हमें रुकना पड़ा था। चलो गाइस इस बार तो एकदम रुकना ही नहीं है। भाई ये लेवल अच्छे से खेलना है यानी। हाँ ओके, इस बार मैं पूरी कोशिश करूँगा। यस, इस बार मैंने पूरी कोशिश करी और एक बार में हो गया। और यहाँ पे शायद एक रेल आती है जिस पे हमें चढ़ के जाना है। ये बहुत स्लो है भाई, ये रेल बहुत स्लो है, ये इसके कारण दिमाग खराब हो जाता है। अच्छा स्लो भी तो यहाँ पे चल चुके हैं, और भाई रहा नहीं गया आनी से, तो उसने जंप ही लगा ली। और यहाँ पे आ चुका है शिवान लेवल 6। और भाई यहाँ पे बॉस है। भाई मैं क्या करूँ, मुझे डर लग रहा है। ये बॉस नहीं है, अभी जो बॉस आएंगे तो वो तो वही होती है खतरनाक चाहिए। अरे भाई क्या कर रहा है, तेरे को क्यों लग रही है और इतनी ज़्यादा? वही उसके अंदर मत जाना, मर जाएगा। पता है भाई, मैं जानता हूँ, मैंने खेला है ये गेम। भाई एक ही लाइफ बची है, इसमें मुझे जीतना होगा। मैं थोड़ी स्पीड में जाना था, लो अब कवाड़ा हो गया। भाई शुरू से स्टार्ट कर सकते हैं हम। तो गाइस इस बार तो हो चुके। और भाई मैंने पहली बार में खत्म कर नहीं ले पाया, बट गाइस मेरे पास एक आइडिया है। उधर से कूदेगा शायद। ओ मरना नहीं है, बस कुछ हो जाए भाई। पत्थर से कूद के नहीं रहना मरते। भाई मेरे पास एक आइडिया है ना, थोड़ा ऊपर जाना। आइडिया का कबाड़ा हो गया। भाई वो सिर्फ विलन के ऊपर से ही कूद के ले सकते हैं, तो मुझे फिर से भाई इतनी नूबगिरी कौन करता है यार, जितनी मैं कर रहा हूँ। आजा बेटे, आजा बेटे। अरे कूदते अरे यार वहाँ नहीं मारना है उसे। ओ अरे भाई इधर से लेना फिर अब मैं यहाँ से लेना पड़ेगा मुझे। यहाँ से मैं लगाऊंगा एक जंप, और ओ भाई हो सकता है। भाई ये स्टार तो हम छोड़ नहीं सकते हैं, कुछ हो जाए। 3 स्टार्स लेके जाना है हमें आगे। सामने भी आगे। भाई ये मिल चुका है हमें स्टार, और भाई अब मुझसे रहा नहीं जा रहा। चलो चलते हैं जल्दी चलते फटाफट से बच गए। फिर भी इसे आना नहीं चाहिए। चलो कोई बात नहीं, चलते हैं जल्दी से। और यहाँ चढ़ चुके हैं ऊपर, और नहीं गलती नहीं, इस बार गलती नहीं, इसे तेजी से ले जाना है हमें। हाँ ओ हो गई, और क्या हो गया, और पानी में भी गिर गया जबरदस्ती। चलो कोई बात नहीं, मैं करता हूँ भाई, मुझे आता है, मुझे पता है क्या करना है। भाई हाँ हो गया, आता भाई एक लास्ट टाइम। भाई मैं 2 बार गिर चुका हूँ, और यहाँ पे मैंने कर दिया इसे। लेवल मेरे को याद है, इसमें कुछ नहीं करना, बस भाई बस इसमें तो स्लाइड करना है। कूदना वो गया, डब्बा लेके आने वो डब्बा उसमें डालना है हमें ट्रेन में। उसको थोड़ा इधर पे लेके आ। तो यहाँ पे मैं रखता हूँ इसे इधर, और इधर पे घुस जाओ। तो यहाँ पे मैं इसे लाता हूँ धीरे से, और अब मुझे जाना है इस बॉक्स के ऊपर। अरे इसके ऊपर से चल गया, कार्ड के ऊपर से। भाई अब मुझे कार्ड के ऊपर से ही जाना पड़ेगा, और ये बॉक्स को ढकेलना है मुझे तेज़ी से। यहाँ पे चलते हैं, और यहाँ पे ले लिया मैंने एक जंप। भाई मैं तो गाइस नेक्स्ट लेवल में खेलूंगा। ओ भाई बच गए। इसको मार के ही मारूंगा पट से पहला, और ये दूसरा शॉट। बहुत बढ़िया गेम प्ले भाई, मजा आ गई। यस भाई इसे खत्म करना है। भाई ये कितने सारे हैं, स्टोरी में तो एक ही दिखाया। हम फिर से आ चुके हैं
कुछ इश्यूज हो गए थे, हमें रोकना पड़ा वीडियो, लेकिन कोई बात नहीं, आप तो एंटरटेन होते रहो। बहुत सही जा तो रही है वीडियो मेरे हिसाब से। बच गई भाई, बच गया। अब यहाँ से ये जंप, यस, स्टार भी मिल चुका है और बहुत बढ़िया तरीके के साथ लेवल हो चुकी है पास। और यहाँ पे हम आ चुके हैं नेक्स्ट लेवल में, और यहाँ पे मैंने गिरा दिया है स्टिक को। भाई मुझसे रहा क्यों नहीं जाता, मार भाई ये मेरे पीछे पड़ गया। ये पहला शॉट, सेकंड शॉट मरना नहीं। भाई मैं थोड़ा सा भाई थोड़ा नूबपंती कर दिया हूँ। ओह भाई मार दिया। बस एक बार ये झंडा ले लिया। ये तो मुझे पता ही है कैसे करना है। मुझे भी पता है कैसे करना है। इसके ऊपर चढ़ना है हमारे ऊपर ये। बस अब इससे बच के रहना है। भाई मैं बच गया, अभी तो मेरे लग जाते अच्छे वाले। अरे गलत कर दिया तूने, इसको वापस जहाँ थी इसको वहीं कर। उस बॉक्स को है ना ढकेलते हुए लाना और फिर कर देना और फिर उधर पे छोड़ देना, ठीक है? समझ गया। अबे क्या हुआ? मैं समझ गया क्या करना है। तो यहाँ पे इस बॉक्स को मैंने ले लिया और अरे भाई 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 तो वैसे हम इसे वापस ले जाते हैं और यहाँ पे ले लिया मैंने टॉप स्पीड में। और भाई मिशन सक्सीड, और यहाँ पे हम जा रहे हैं आगे। हाँ सही कह रहा, यही करना था, इसके ऊपर चढ़ने का है। अबे क्या कर रहा है? सही कह रहा था वो, वही करना था। चलो भाई, मैं तो पैनिक हो गया था फालतू में। इधर पे इसके ऊपर चढ़ना है, उसके ऊपर तो डायरेक्ट नहीं चढ़ पाएगा। स्टार भी ले लेना, ठीक है? इसके ऊपर चढ़ने का है, पता है मुझे भी। मैं ये बॉक्स को भाई रिस्टार्ट करना पड़ेगा। मैंने नूबपंती कर दी थी थोड़ी सी। अबे वहीं से कूद जाता आराम से। क्या नूब प्लेयर है बे? मम्मी जबरदस्ती तूने वो करा है, पता है? ले आओ, गया ये गया। अब तू गया बेटे, ये ले। आई गॉट बस 2 बार गिरे हम और हम गए। ओ मम्मी, मम्मी मुझे डर लगता है इससे। ओए आओ, और तेज मारता है ये। भाई अब एक बार और की बस चांस है, फिर हमें वीडियो भी खत्म करना पड़ सकता है। भाई अगर अब हम मरे तो हमें वीडियो खत्म करना पड़ सकता है। सॉरी उसके लिए, क्योंकि मैं थोड़ा नूब गेम प्ले दिखा रहा हूँ। आओ, ज़्यादा नूब हो गया अभी। हाँ चलो भाई, अब हम गिरने की कोशिश नहीं करेंगे। भाई सॉरी बट गिर गए गाइस, गिर गए। तो गाइस आज के लिए इतना ही। अब मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के लिए। अगले वीडियो के लिए लाइक एम रखते हैं हमारा 10 लाइक्स का, तो फटाफट से लाइक कर दो भाई। 10 नहीं 20, चलो ठीक है, 20 के लाइक्स, मतलब 20 सब्सक्राइबर के लाइक्स, 20 सब्सक्राइबर्स के लाइक्स। और फटाफट से लाइक करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। शिवांश के चैनल को भी फटाफट से सब्सक्राइब कर दो। और इंस्टाग्राम पे भी भाई मेरा पेज चेकआउट जरूर करना। तो और मेरे छोटे भाई का भी चैनल सब्सक्राइब कर देना, हनुस गेमिंग नाम से। एंड और सबके एक बार नाम सुन लो, मेरा तो पता ही है आपको, तो शिवांश को सुन लो। क्या नाम बता दे भाई? भाई मेरा नाम, मेरे चैनल का नाम है SK साइक्लोन गेमिंग और मेरे इंस्टाग्राम पेज का नाम है SV शिवांश वैद 2009। और गाइस इसका भी सुन लो, हनुस गेमिंग नाम है मेरा। और तो हनुस गेमिंग नाम भाई बोल रहा है। तो फिर आज के इतना ही। तो फिर अपने अगले वीडियो में मिलेंगे। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं हमारा अगले वीडियो में। अगले वीडियो के लिए रही गेम तो बता ही दिया है आपको शिवांश ने। तो बाय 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 बाय।